और कोटि कोटि आशीष। आज मैं वीडियो के माध्यम से मैं सर्दी जुकाम के बारे में बताने वाला हूं। दर्शकों, सर्दी जुकाम एक ऐसा है, बरस में एक बार आना नहीं तो 2 बार आना, ये शरीर के लिए बहुत अच्छा है। उसका नस पूरा खुला हो जाता है, इसकी वजह से उसका माइंड पावर बढ़ जाता है। लेकिन परमानेंटली रहना, अर्थात सर्दी शाश्वत रह जाने, बोले तो एक बार आ गया वो कभी भी जाता नहीं थी, बोले तो 10 बरस हो जाए जब भी जाता नहीं है, उसको हिंदी में सर्दी जुकाम भी कहा जाता है और इंग्लिश में परमानेंट कोल्ड भी करके कहा जाता है। ऐसे वाला जो सर्दी रहता है उसके लिए हम एक कारगर इलाज लाया है। जो सर्दी बरस में 2 बार आ जाता है वो सिर के लिए बहुत अच्छे, इसके लिए आप कभी भी दवाई मत कीजिए। और लेकिन जो परमानेंट आता है, परमानेंट कोल्ड बोलते हैं, बोले तो शाश्वत सर्दी करके बोला जाता है, उसको मात्र जरूर दवाई कीजिए, क्योंकि आपका सिर तो जुकाम तो आ जाएगा आपको, और नाक में आपको चिन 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 करके हो जाएगा, और साथ में आपका मेंदु का जो अंश है वो धीरे धीरे कम होता जाएगा। आपका स्मृति शक्ति और स्मरण शक्ति ये सब कुछ कमजोरी होता जाते हैं। और आप कॉलेज में और हाई स्कूल में गया, उधर भी आप धीरे धीरे आपका जो पढ़ाई का जो परसेंटेज कमी कमी होता जाएगा। इसके लिए ऐसे जो परमानेंट जो शाश्वत जो सर्दी आए, शाश्वत परमानेंट कोल्ड है, उसके लिए मात्र आप जरूर दवाई करना चाहिए। ऐसे वाले जो परमानेंट जो कोल्ड, परमानेंट सर्दी, शाश्वत सर्दी, उसके लिए हम एक कारगर इलाज लाया है। वो दवाई ये देखिए दर्शकों, ये देखिए दर्शकों, ये दवाई देखिए, ये केवल इतना है, लेकिन दिखने के लिए आपको बहुत थोड़ा दिखता है। देखिए बहुत थोड़ा दिखता है, दिखने के लिए बहुत थोड़ा सा है, लेकिन आप ये मत समझिए ये थोड़ा है, ये सामान्य करके मत समझिए, ये बहुत पावरफुल दवाई है। हाँ दर्शकों, बहुत जबरदस्त है। बहुत ही लोग ने इसको अपनाकर उसका जो परमानेंट कोल्ड है उसका कायम से क्लियर कर दिया, शाश्वत हो गया। और देखिए इतने जो दवाई है ये कितने महीने के, 3 महीने के लिए पुर जाता है, 3 महीने के लिए काफी है। इतना थोड़ा सा जो दवाई है 3 महीने के लिए, लेकिन ये थोड़ा करके आप मत समझिए, क्योंकि ये इतना पावरफुल है जो हमारा जैसा जो तपस्वी लोग के लिए, जो पूर्वज जो ऋषि मुनि थे, उनके सबसे बड़ा धरोहर है। उन्होंने हमारा जैसे के लिए, समाज सेवा के लिए उन्होंने एक ऐसे एक दवाई का जैसा एक अमृत को ढूंढ कर निकाला था। वो अमृत को आपका सामने पेश कर रहा हूं, जो इसको लेकर आपने आपका जो परमानेंट कोल्ड है और शाश्वत सर्दी है, इसको हमेशा हमेशा के लिए आप इससे मुक्त हो सकते, और सर्दी और जुकाम से आप परमानेंट के लिए मुक्त हो सकते। और इसको करने का जो विधान है, जो इसको अभी दिन में 2 बार नाक में लगाना है। दर्शकों याद रखिए, इसको 2 बार नाक में लगाना है। इसके लिए इसका मतलब ये जो दवाई है, ये जो दवाई का पूरी आदि दिखाया आपको, ये इसको दिन में 2 बार बोले तो 3 महीने के लिए कितना पूरी हो गया दर्शकों, 6 6 12 18, 180 पूरी बनाना है। 180 पूरी बनाने के बाद भाग 180 भाग बोले तो 180 पूरी कागज में, इतना इतना कागज में बनाने का, और उसमें एक पूरी निकलने के बाद उसको तुलसी का रस से उसको मलम करने का, मलम करके नाक में डाल देने का, डाल के सुबह और शाम को ऐसा धीरे से ऐसा खींच लेने का,
धीरे से खींचिए दर्शकों, पूरा अंदर गया। जब भी आप एकदम नीचे अगर पीछे अगर सो गए तो सबसे भारी है, बहुत अच्छा है, सो गए तो सबसे उसके बाद धीरे से ऐसा करता रहने का, ऐसा करके ऐसे दिन में 2 बार करने का। ऐसा आप 3 महीना कर दिया, आपका सर्दी जुकाम ये मिनट में गायब हो जाएगा। ये मेरा चैलेंज है आपके लिए। और इस सर्दी जुकाम के बारे में मैं आज आपको सब कुछ जानकारी दिया। इतने कहकर आज मैं ये वीडियो को पूर्ण विराम देता हूँ। सभी दर्शकों को मेरा कोटि कोटि प्रणाम और